हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बॉम के। इस वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि आपको बताने वाले हैं आप अपने Vivo V60 के फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, कोई भी वॉल्यूम या साउंड प्रॉब्लम है तो इसको कैसे सही करना है इस वीडियो में हम बताएंगे। वीडियो काफ़ी यूजफुल है। सबसे पहले काम फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। आप जब अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाते हो तो सबसे ऊपर आप देखेंगे सर्च बार आपको मिलता है, जहाँ पे क्लिक करके आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। ऊपर आप सर्च बार पे क्लिक करिएगा। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है मोनो, MONO। मोनो लिख के आप सर्च करते हो तो मोनो लिख के सर्च करने पे आपको मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। आप मोनो ऑडियो पे क्लिक करेंगे। आप सबसे ऊपर मोनो ऑडियो का ऑप्शन बंद होगा, आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद ऑडियो बैलेंस जो है इसको आप पहले कोई म्यूजिक चला लीजिए। इसके बाद ऑडियो बैलेंस को राइट साइड करिए, लेफ्ट साइड या सेंटर में देखिए आपके फ़ोन में कहाँ पे बेटर साउंड मिल रहा है, राइट साइड मिल रहा है या सेंटर में। जहाँ पे बेटर साउंड मिले वहीं करके इसको छोड़ दीजिए। वॉल्यूम की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एक काम और आपको करना है, सेटिंग में आपको हल्का सा नीचे आना है। एक ऑप्शन आपके फ़ोन में मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से, आपको इस पर क्लिक करना है और इसमें आपके फ़ोन में एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियो बूस्टर नाम से। जब आपके फ़ोन में ये ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन बंद रहता है तो आपके फ़ोन में 100% वॉल्यूम होता है। लेकिन जब आप ऑडियो बूस्टर को ऑन कर सकते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं 150% वॉल्यूम तुरंत यहाँ पे बूस्ट हो जाता है।